अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपको बताऊंगा कि हम विंडो 10 में यूएसबी ब्लॉक कैसे कर सकते हैं, यूएसबी इनेबल कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने जाना है सर्च पे। यहाँ पे हमने लिखना है विंडो आर प्रेस करना है। विंडो आर प्रेस करने के बाद gpedit.msc ये हमने टाइप करना है और इसको ओके कर देना है। अभी आपके सामने इस तरह की स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इसको हमने मैक्सिमाइज़ कर लेना है। मैक्सिमाइज़ करने के बाद ये सबसे एंड पे देखें, एडमिनिस्ट्रेटर टेंटिव नज़र आ रहा होगा आपको। यहाँ पे क्लिक करना है हमने और सबसे नीचे ऑल सेटिंग्स यहाँ पे क्लिक कर लेना हमने। और अभी हमने आ जाना है यहाँ पे स्टेट पे क्लिक करेंगे। जैसे जितनी भी ये यूएसबी सीडी मैंने इनेबल की हुई है, इस पर यूएसबी सीडी बंद की हुई है। अभी हमने इसको अलाउ करना है, तो हम कैसे करेंगे, इसको राइट क्लिक करना है, एडिट पे आ जाना है। एडिट करने के बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन शो हो जाएगी। इसको मैं डिसेबल कर सकता हूँ, जैसे इसको मैंने डिसेबल किया, अप्लाई देन ओके कर दिया। ये अभी यूएसबी अलाउ हो गई है। इसी तरह हम इनेबल भी कर सकते हैं, डिसेबल भी कर सकते हैं।